हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम है इब्राहिम और आज की इस वीडियो में मैं आपको गो ट्रांसक्रिप्ट के जो नए अपडेटेड क्वेश्चंस हैं, एमसीक्यूज़ हैं, वो सारे आपको सॉल्व करवाऊंगा और उसके साथ साथ मैं आपको जो इनकी ऑडियो आई है दोबारा, वो जो पुरानी है ऑडियो, वेल स्टीव वो वाली जो मशीन का एक्सप्लेन करता है, वो वाली जो करेक्ट है, जो 100% करेक्ट है, जो मेरे दोस्त ने उस पर टेस्ट पास किया हुआ है, वो वाली ट्रांसक्रिप्शन मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी नई जो ऑडियो टेस्ट आता है या एमसीक्यूज आते हैं उसकी नोटिफिकेशन, मैं उसको सॉल्व करूंगा और उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो बगैर टाइम वेस्ट किए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जनाब गाइडलाइंस जो है वो यहाँ से आपने ओपन कर लेनी है, क्योंकि गाइडलाइंस बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके एमसीक्यूज को सॉल्व करने में और ट्रांसक्रिप्शन में भी। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, व्हाट आर द बेसिक रूल्स टू अप्लाई वाइल ट्रांसक्राइबिंग एन ऑडियो फाइल। ये क्लीन वर्बेटिम का सवाल है, तो क्लीन वर्बेटिम को ओपन करके यहाँ पे हम इसको देखेंगे जी क्लीन वर्बेटिम है क्या। ये सारा जी क्लीन वर्बेटिम लिखा है। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे हमें इसका आंसर मिल जाएगा। लॉन्गर स्पीचेस शुड बी सेपरेटेड इनटू स्मॉलर पैराग्राफ्स। पैराग्राफ्स shouldn't be longer than 500 symbols, about 100 words or 3 to 4 lines in the transcription tool। ठीक है, अब यहाँ पे हम देखेंगे, यहाँ पे हमारे पास हैं तीन ऑप्शंस। पहला तो ये वाला ठीक है, अब बाकी दो हमने देखने हैं। पंक्चुएशन इज नॉट ए पार्ट ऑफ द ट्रांसक्राइबर्स वर्क। तो अब इसमें पंक्चुएशन तो इम्पोर्टेंट पार्ट प्ले करती है। अब इसका मतलब ये हुआ कि ए और बी दोनों बिल्कुल ठीक हैं। तो यहाँ पे देख भी लेते हैं जी ए और बी ठीक कैसे हैं। तो कैपिटलाइज हम सर्च करेंगे, ये आ गया, द बिगिनिंग ऑफ एवरी सेंटेंस शुड बी कैपिटलाइज्ड। यहाँ पे भी देख लें, द बिगिनिंग ऑफ ए सेंटेंस शुड ऑलवेज बी कैपिटलाइज्ड। तो ए और बी करेक्ट ऑप्शन हैं। दूसरा क्वेश्चन है, व्हाट इज ट्रांसक्रिप्शन। तो इसका बहुत ही सिंपल आंसर है जनाब। गाइडलाइंस में जाएं, सबसे ऊपर स्क्रॉल करें, यहाँ से स्टार्ट होती है, तो ये रहा उसका आंसर। We provide audio transcription services, which means that we convert audio and video files into text। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन कौन सा बनेगा जी। ट्रांसक्रिप्शन इज द प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग स्पीच इन एन ऑडियो और वीडियो फाइल इनटू रिटन टेक्स्ट। सी इज द करेक्ट आंसर। तीसरा क्वेश्चन है, आई डैश ए गुड स्टूडेंट। तो ये बड़ा ही एक कॉमन और इजी क्वेश्चन है। आई के साथ एम लगेगा, ये सबको पता है। सी करेक्ट ऑप्शन है। चौथे सवाल में है जी, आई अडोर यू एंड डैश स्माइल। तो ये भी बहुत इजी है, यू एंड यूर आएगा, बी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे। पांचवा क्वेश्चन है, जीना इज डैश फ्रेंड फ्रॉम पोलैंड। तो यहाँ पे ना तो एन आएगा, ना ऑफ, ना दीस, तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे जी बी। छठा क्वेश्चन है, इफ आई वर ए बॉय आई डैश अंडरस्टैंड। तो इसका आंसर ना तो कैन है ना कुड हैव है, ये दोनों गलत हैं। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है वो कुड हैव और कुड को दोनों को ठीक कहते हैं, बट यहाँ पे करेक्ट आंसर सी है, कुड। सातवां सवाल है जी, इफ देर इज अ सेंटेंस लास्ट मंथ आई वेंट टू वॉर्सो द कैपिटल ऑफ पोलैंड बट ए स्पीकर प्रोनाउंसेस इट एज वॉर्सो, हाउ विल यू ट्रांसक्राइब द नेम ऑफ द कैपिटल। तो एक चीज याद रखें जी, यहाँ पे आए, यहाँ पे अगर आप आके सर्च करेंगे, कैपिटल सर्च कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ आपको, वैसे उसको ढूंढना पड़ेगा, लेकिन गाइडलाइंस में ये है जी, किसी भी कंट्री का जो कैपिटल है या कोई कंट्री का नाम है, तो वो हम उसको हमेशा ठीक तरीके से, यानी जो करेक्ट है उसका नाम, वो वैसे ही लिखेंगे, बेशक स्पीकर ने उसको रॉन्ग प्रोनाउंस किया हो, हम उसको ठीक लिखेंगे। तो उसका आंसर बनेगा ए। आठवां सवाल यहाँ पे है जी, व्हाट इज द रूल अबाउट स्लैंग वर्ड्स इन क्लीन वर्बेटम। तो यहाँ पे हम लोग आएंगे, स्लैंग वर्ड्स लिखेंगे, तो ये आ गया जी आपका जवाब। स्लैंग वर्ड्स मस्ट बी रिटन एज गॉट यू इंस्टेड ऑफ गोचा, गोइंग टू इंस्टेड ऑफ गोना, वांट टू इंस्टेड ऑफ वाना, बिकॉज इंस्टेड ऑफ कॉज एटसेट्रा। तो यहाँ पे करेक्ट आपके पास है जी आंसर बी, बी ऑप्शन। द गर्ल इज इन हर लेट 20s। कोई भी साल ईयर लिखने का जो फॉर्मेट है
वो ये वाला है, एज पर द गाइडलाइंस। तो करेक्ट ऑप्शन है बी। लास्ट क्वेश्चन है जी, व्हेन शुड टाइम स्टैंपिंग एवरी 2 मिनट्स स्टार्ट इन द ऑडियो सेगमेंट ऑफ 15 टू 20 मिनट्स। तो यहाँ पे मैंने देखा है बहुत सारे लोग, उन्होंने वीडियोस जो अपलोड की हुई हैं वो गलत लोगों को बता रहे हैं। वो बता रहे हैं जी ये ए राइट आंसर है, बट ये रॉन्ग है। जो एफ है 16 मिनट्स वाला, दिस इज द राइट आंसर। अब हम देखते हैं जी हमने सही लिखा है या नहीं लिखा, मतलब हमने यहाँ पे सारी ऑप्शंस करेक्ट चूज की हैं कि नहीं की हैं। मेक श्योर करना है कि आपने हर क्वेश्चन में से जो आपकी ऑप्शन है उनको सेलेक्ट किया हुआ है। चलें जी कंफर्म पे क्लिक करते हैं। और ये रहा जी आपके पास टेस्ट आपका एमसीक्यूज वाला क्लियर हो गया। अब आ गई जी ऑडियो पार्ट। ऑडियो पार्ट जो है वो मैं आपको सुना देता हूँ थोड़ा सा, ताकि आपको आइडिया हो जाए। ये बहुत सारे लोगों ने इसको करते क्या है जी, लोग जाते हैं सॉफ्टवेयर्स पे, ऑटोर हो गया या दूसरे और ट्रांसक्रिप्शन के सॉफ्टवेयर्स हो गए, वहाँ पे फाइल अपलोड करके और जो कन्वर्टिंग होती है ऑडियो से टेक्स्ट की, वही कॉपी पेस्ट करके लोगों को बता देते हैं, जो कि गलत है। ठीक है, और उसमें से कोई भी बंदा पास नहीं हुआ, वो सारे के सारे हमेशा फेल हुए हैं। अगर कोई बंदा वीडियो बनाता है तो उसका मकसद ये होता है किसी की हेल्प करना, आपको टेस्ट पास करवाना, ना कि ये सिर्फ अपने यूट्यूब के व्यूज़ लेने हैं और बात ख़त्म। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए। जो करेक्ट है ट्रांसक्रिप्शन वो मैं आपको यहाँ पे अब अपडेट कर रहा हूँ। अगर किसी को ये रिटर्न फॉर्म में या फाइल में चाहिए तो आपने मुझे कमेंट में बता देना, मैं आपको वो प्रोवाइड कर दूंगा। मैंने ऑलरेडी कॉपी किया हुआ है, ये देखें जी, यहाँ मैंने इसको ट्रांसक्राइब किया है और मैं आऊँगा यहाँ पे, इसको मैं यहाँ पेस्ट करूँगा। ये हमारे पास आ गई हमारी जो ट्रांसक्रिप्शन है। अब पहला रूल ये होता है जी कि ये जो भी क्वेश्चन पूछता है ना, अब इसमें जो लेडी है वो उसने अपना नाम नहीं उसका कोई पता हमें, ठीक है, तो वो आएगी यहाँ पे एज इंटरव्यूअर, क्योंकि वो क्वेश्चंस पूछ रही है। और ये होता है जी हमारे पास स्पीकर लेबल। स्पीकर लेबल हमेशा बोल्ड होना चाहिए। मेक श्योर करें कि आप स्पीकर लेबल को बोल्ड कर रहे हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे सारे जितने भी स्पीकर लेबल हैं मैं उनको कर लेता हूँ जी बोल्ड सबसे पहले, और फिर मैं आपको बताऊंगा कि लोग और क्या गलती करते हैं ट्रांसक्रिप्शन करते हुए, ये फाइल्स को ट्रांसक्राइब करते हुए लोग क्या गलती करते हैं। और जो वीडियोस बना के यूट्यूब पे देखें, रोज़ाना वीडियो आ रही है, रोज़ाना आ रही है और गलत उसमें ट्रांसक्रिप्शन बता रहे हैं, तो वो करते क्या है, असल में जो मेजर गलती है वो किसी को भी नहीं पता और ना कोई आपको बताएगा। ठीक है जी, अब करते लोग क्या हैं जी, सबसे पहले तो वो लोग ये करते हैं कि यहाँ पे स्पीकर 1 लिख देते हैं, जो क्वेश्चन पूछ रहा है उसको मेंशन करते हैं स्पीकर 1, ये गलत है। जो क्वेश्चन पूछ रहा है उसका अगर आपको नाम पता है तो फिर भी इनिशियल पहले जो सेंटेंस आएगा वो इंटरव्यूअर आएगा, और दूसरी दफ़ा उस इंटरव्यूअर का अगर नाम आपको पता है तो आप वो नाम मेंशन करेंगे। ठीक है, और ये खाली इंटरव्यूअर के लिए नहीं है, जिसका इंटरव्यू हो रहा है अगर आपको नाम पता चल गया तो आपने वो नाम मेंशन करना है। राइट, तो अब जी ये हमारे थोड़े से रह गए हैं, इसको हम लोग बोल्ड करते जाएंगे। इसमें मैंने जानबूझ के एक दो गलतियां रखी हैं ताकि मैं आपको बता सकूं कि वो हमने उनको क्लियर करना है। राइट, सारे हम लोगों ने लेबल, स्पीकर लेबल जो है उनको बोल्ड करना है। ये बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है क्योंकि इसमें आपकी छोटी छोटी मिस्टेक्स ही आपको फेल करवाती हैं। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जिस तरह से मैं इसको आप बता रहा हूं, अगर आप सेम ऐसे ही करेंगे तो आप इसमें फेल नहीं हो सकते, आप पास ही होंगे, गारंटीड 100%। ठीक है, अब जी मैं ऑडियो प्ले करता हूं और आपने भी गलती देखनी है, फिर मैं आपको एंड पे बताता हूं कि इसमें गलती क्या है। is used for the transcriber. This audio is used for the transcriber test at GoTranscript. Okay, well, Steve, I'd like to ask you how your day was. I understand you had some problems with a machine. Could you tell me about it while I do the dishes?
start talking. So, well, between the balancing machine, we found out that the load sensors on the left side and right side of both work by swapping the cables. But the indication on the screen still shows no load values in grams on the left side. I inspected the circuit board to see if there was any loose connections on it. That will maybe, it's a current loop load cells that maybe have open connection, but normally it will show an error and the signal won't actually show you anything. This is trying to show us something, but it's not the correct value. And then coupled with that, the timing on the weight imbalances now is going to show them about 90 degrees off axis from where it should be. So if it's supposed to be 0 degrees, being like 12 o'clock, if it's 0 degrees or 12 o'clock, we put the imbalance weight there, and it shows it at 90 degrees instead of at 0. And if I put the weight at 90 degrees, it shows it at 180 degrees, etc. So there's a definite problem with the calibration on that. So we need to get Hoffman America out there to do a calibration on the units, or at least look at it. But since I think the data acquisition board is having a problem, we actually looked on eBay and found one at a low price, but it's an earlier revision. And it would still need to be calibrated regardless. Let me interrupt you to ask you a quick question. How much do you think that this might cost the company? Well, to get the service tech out, they quoted us $4,000. Okay. And the board might be, I don't know, $2,000, $2,500 on top of the service tech coming out. So talking might be $6,500, $7,000 by the time we're done. Wow. I could buy a nice used Toyota, huh? Yeah, Maybe. you could. Actually, some places you can get a nice car for that price. Yeah. Still working. A Celica or an Edsel. An Edsel? Yeah. Working? Maybe not. Well, you know, we can dream, can't we? You know, to dream, the impossible dream of finding a car that works for $8,000. Well, 9 out of 10 car lovers who would love to have an Edsel in working condition, so I've heard from Jay Leno's garage. But I didn't hear that report. I'm sure I'm not one of the 9 out. I must be the 1 out of the 10 that doesn't. Oh. So there's 9 other people that do. That could be. Well, thank you for telling me all about your day, and I'm sure that the future transcribers of Go Transcript will appreciate it as well. This audio is used for the transcriber test at Go Transcript. ऑल राइट जी, अब मैं आपको इसमें गलतियां बताता हूं जी। गलतियां क्या हैं? सबसे पहले तो ये स्पीकर 1 का लेबल हमने स्टार्टिंग में मेंशन नहीं किया, ठीक है, तो वो हम यहाँ पे मेंशन करेंगे, राइट। इसको अनबोल्ड कर देंगे। अब आ जाएं जी नीचे। अब यहाँ से ठीक है, यहाँ से भी ठीक है, यहाँ से भी ठीक है। ये रहा जी, पहली गलती यहाँ पे है, यहाँ पे दी एक ही दफ़ा आएगा, क्योंकि ये क्लीन वर्बेटिम है, तो यहाँ पे दी एक ही दफ़ा आएगा। नेक्स्ट गलती की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट गलती, हाउ मच डू यू थिंक, क्योंकि वो क्वेश्चन पूछ रही है स्टीव से, तो यहाँ पे यू आएगा। और यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है ये नहीं आएगा, इसकी जगह पे सिर्फ आएगा ओके।
क्योंकि गो ट्रांसक्रिप्ट के गाइडलाइंस के मुताबिक हमेशा ओके की साउंड क्रिएट करता है और हम ओके ही लिखेंगे, वो यूज़ नहीं करेंगे हम लोग। नेक्स्ट गलती जनाबे वाला, नेक्स्ट गलती ये रही। यहाँ पे 9 एक ही दफ़ा आएगा। नाइस लिखा था लेकिन ये 9 है, तो यहाँ पे एक दफ़ा 9 आएगा। उसके बाद आगे चलते हैं जी, देखते हैं कोई और बची तो नहीं है। ये बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे आई एम नोट वन ऑफ द 9 आउट ऑफ, यहाँ पे जो है वो सेंटेंस इनकम्प्लीट हो गया, तो इसको कंप्लीट करने के लिए ये डबल डैशेस आती हैं। आई मस्ट बी द 1 आउट ऑफ द 10, और 10 जो है वो यहाँ पे नंबर्स में आएगा, वर्ड्स में नहीं आएगा, क्योंकि गाइडलाइंस के मुताबिक 1 to 9 जो है वो हम लोग उनको लिखेंगे वर्ड्स में, और 10 से ऑनवर्ड जितनी भी गलतियां हैं, गलतियां कह रहा हूँ, आई मीन जितने भी काउंटिंग है वो नंबरिंग में आएगी। ले जी, ये आपकी ट्रांसक्रिप्शन 100%, बिल्कुल 100 तो नहीं कह सकते, लेकिन ये 90% से प्लस आपकी बिल्कुल ओके ट्रांसक्रिप्शन है। अगर आपको ये चाहिए वर्ड की फाइल में, पीडीएफ में, तो मैं आपको दे दूंगा। आपने मुझे कमेंट सेक्शन में लिख देना जिसको भी चाहिए। और सेकंड चीज़ ये है कि जब आप मेरी दी हुई फाइल से कॉपी करेंगे तो मेक श्योर आप वर्ड पैड पे उसको पहले पेस्ट करें, ठीक है, और फिर वर्ड पैड से कॉपी करके आप यहाँ वर्क हब में या ट्रांसक्रिप्शन टूल में उसको पेस्ट करें। उसकी रीज़न ये है कि ये इस फॉर्म जहाँ पे हम ट्रांसक्रिप्शन टूल जो यूज़ कर रहे हैं, ये इसके पीछे AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रन करती है, ठीक है। तो जैसे ही आप कोई चीज़ यहाँ पे पेस्ट करते हैं एक्सटर्नल टूल से, वेबसाइट से, कहीं से, किसी भी फाइल से, तो वो उसको डिटेक्ट कर लेता है। तो होगा ये कि अगर आपकी बेशक ठीक हो ट्रांसक्रिप्शन, लेकिन वो कॉपी पेस्ट की वजह से आपको फेल मार्क कर देंगे। अब ये जो नोटपैड है विंडोज़ का, या आई डोंट नो मैक में होता है कि नहीं होता, लेकिन विंडोज़ का जो नोटपैड है इसको AI बिल्कुल एक्सेप्ट करती है, यहाँ से कॉपी पेस्टिंग बिल्कुल एक्सेप्ट करती है, कोई भी AI है। तो इसीलिए कह रहा हूँ कि आपने लाजमी तौर पे नोटपैड को यूज़ करना है। जो मैं फ़ाइल दूंगा उसको आपने वहाँ से कॉपी करके इधर डायरेक्ट पेस्ट नहीं करना, मेक श्योर कीजिएगा प्लीज़। तो ये थी जी आज की वीडियो। और वंस अगेन वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो आपने सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, ठीक है। कोई भी सजेशन है आप देना चाहते हैं या आपको ये फ़ाइल चाहिए तो कमेंट सेक्शन में आपने मुझे बता देना है। थैंक यू।